आपको बार बार खांसी, सीने में सीटी जैसी आवाज या सांस लेने में दम घुटना परेशान करता है, तो हो सकता है आपका इलाज छुपा हो एक छोटी सी बोतल में ब्रिटनल सिरप। इसमें मौजूद है टर्ब्यूटलीन सल्फेट, जो सीधा फेफड़ों की नलियों पर असर करता है। ये तंग एयरवेज को खोल देता है और अचानक सांस लेना हो जाता है आसान। मतलब दम घुटना बंद, खांसी कंट्रोल और राहत की गहरी सांस। इसे ज्यादातर एस्मा, ब्रोंकाइटिस और सांस की पुरानी बीमारियों में दिया जाता है। लेकिन याद रहे, ये कोई साधारण खांसी की दवा नहीं है। इसे सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर की सलाह से ही इस्तेमाल करें।